हेलो गाइज, आज ज़िंदगी का पहला व्लॉग शूट कर रहा हूँ जो कि सच में मेरे बच्चे देखो कैसे खेल रहे हैं। ये माइक लगाने के लिए रुका था, बच्चे खेल रहे हैं। तो मेरा ज़िंदगी का पहला व्लॉग शूट कर रहा हूँ जो कि एक सपना है मेरे लिए। और ज़्यादा कुछ करने नहीं वाला हूँ, आज मैं इंट्रोडक्शन दूंगा मेरा और उसके बाद चलते एक शॉर्ट राइड पे। मेरा नाम है सुशांत ताइडे, मैं महाराष्ट्र में रहता हूँ। और सबसे मेन बात जो है, मैं एक मोटो ब्लॉगर हूँ जैसे कि इंस्पायर होकर मैंने ब्लॉगिंग स्टार्ट की। जैसे कि अपना आमिर माजिद हो गया, मुंबई का निखिल हो गया, उनसे इंस्पायर लेके मैंने ब्लॉगिंग स्टार्ट की। मुझे नहीं पता क्या होता है, कैसे होता है, मुझे ये भी नहीं पता कि मेरी आवाज़ आप तक आ रही है क्या नहीं। जैसे भी होगा व्लॉग तो डाल दूँगा मैं, वॉइस आए या ना आए मैं व्लॉग डाल ही दूँगा। और अभी मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, देखिए एकदम साफ़ है। और चलते हैं राइड पे। लोग बीच में गाड़ियाँ लगाते हैं, तो चलो चले। देखो पहाड़ बिहाड़ देखो कितना ब्यूटीफुल है। आज का जो मौसम है वो बहुत अच्छा है। अभी शाम के करीब 4 साढ़े 4 बजे में निकला हूँ। अभी मैं सिटी में शूट नहीं किया क्योंकि सिटी में लोग बहुत अजीब तरीके से दिखते हैं मुझे। किससे बात कर रहा है पागल, मोबाइल हेलमेट को लगा दिया, ऐसा वैसा सब है। पर चलो चलते हैं। यहाँ पे देखो ये पांडव केव्स है, मतलब जो महाभारत हुआ था, जब वो रामायण और वो जब आए थे, मतलब वनवास में आए थे वो 5 पांडव, तो यहाँ पे रुके थे। देखो पांडव केव्स है, ऊपर चढ़ना पड़ता है, आधे तक केव्स है, उसके ऊपर ऐसे ट्रैकिंग के लिए आते लोग। तो चलो भाई, कुत्तों का डर बहुत रहता है, हर बाइकर को कुत्ते का डर रहता है। और गाड़ी है मेरे और वैसे भी आप देख रहे हो कि स्पीड मीटर चल नहीं रहा बिकॉज ये ख़राब हो गया। वो देखो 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 हाईवे के बीच में अकेला बच्चा संभाल रहा है भाई। चलो अभी यहाँ से हाईवे स्टार्ट होगा हमारा। इस साइड हाईवे, सर्विस रोड है बहुत साइड। चलो चलो अंकल चलो। अरे यार बस के वजह से, रुकना पड़ा। मे भी बस शायद बस में ड्राइवर ही नहीं, मे भी बस ख़राब हो गई क्योंकि स्टॉप नहीं है बस का। हाँ अब शायद एंगल सही आ रहा होगा, अगर एंगल सही आ रहा होगा तो बताओ। फिर मुझे नहीं पता कैसा आ रहा है, क्या आ रहा है। और आगे इसमें ज़्यादा तेज़ भगाने वाला नहीं हूँ, बस मुझे स्पीड मेंटेन करना अच्छा लगता है। देखो इस साइड भी माउंटेन, देखो हर साइड माउंटेन, पूरा पूरा ग्रीनरी है आजू बाजू मेरे। देखो गार्डन देखो, कितना अच्छा लग रहा है। और सामने ऐसा रोड हो, वाह। मुझे नहीं पता आपको व्यू आ रहा होगा नज़र या नहीं आ रहा होगा, पर जैसे भी है अभी हम हाईवे में लगेंगे। अभी हम हाईवे में टच हो गए, कोई टेंशन नहीं। अरे एक बार मैं हेडसेट लगा लेता हूँ, मतलब हेलमेट पैक कर लेता हूँ, फिर निकलते, फिर कोई टेंशन, मतलब वो लग रहा है मुझे गाड़ी चल रही है वो लगा लेता हूँ पहले। तो चले। तो गाइस अभी है मौसम बहुत अच्छा, क्या बोलूँ मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैं शायद डबल वही चीज़ बोल रहा हूँ। अभी हाईवे पे लोग ज़्यादा नोटिस तो नहीं करेंगे मुझे क्या कर रहा है क्या नहीं, पर आपको हवा की आवाज़ बहुत आ रही होगी, तो बस हवा की आवाज़ इग्नोर करो। और मेरी जितनी भी आ रही हो यार, बस देख लो यार, ज़्यादा कुछ नहीं, मैं बस स्पीड मेंटेन करूँगा, ज़्यादा कुछ नहीं। मुझे ज़्यादा रश ड्राइविंग पसंद नहीं है, स्पीड मेंटेन करो, व्यू का मज़ा लो। अगर हम टाइम होते हैं घर से निकल गए ना,
crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly, yeah. I can fly. I'm crawling around, searching for higher ground. तो गाइस अभी यहाँ पे मैं रुका हूँ। अब स्पॉट्स देख सकते हैं कितना प्यारा है। तो वैसे मैं अभी रायगढ़ स्पॉट पे रुका हूँ। ऊपर भी जा सकते हैं पर अभी मैं जाऊँगा नहीं क्योंकि मुझे देर हो रही है। और आप पीछे देखो, व्यू देखो, देख रहे हो पीछे व्यू। और सबसे मेन बात गाइस सॉरी यार, क्या बोल रहा हूँ पता नहीं। आपको मेरी वॉइस अभी आ रही होगी पर बाइक पे होऊंगा तब नहीं आऊँगा, शायद वॉइस ओवर कर दूंगा और फिर मैं आपको बता दूंगा। वैसे स्पॉट कैसा है दिखाओ, मैं उतर के दिखाता हूँ। देख रहे हो हाईवे, माउंटेन्स ही माउंटेन्स, वहाँ पे माउंटेन्स, यहाँ पे माउंटेन्स। देखो 3 माउंटेन्स है, 1 2 3। और इस साइड अलग है, हाईवे के दोनों साइड माउंटेन्स है मतलब। और ये स्पॉट है, यहाँ पे ऊपर जाते हैं लोग। अभी तो गाय भी सब है। और चलो आगे चल के दिखाता हूँ थोड़ा। हाँ बस इतना इधर दिखाने के लिए। तो अंकल देखो, हाँ अंकल फुल भगा रहे हैं। वो देखो माउंटेन। तो चलो गाइस यहाँ से निकलने का टाइम आ गया। यहाँ पे आपको मेरी वॉइस आराम से आ रही होगी। भाई देखो ट्रक वाले यार, ट्रक वालों को यार बहुत है, मतलब बहुत रिस्पेक्ट है। मतलब कहाँ से कहाँ ट्रक लेके जाते हैं। तो चलो चलते हैं। चलो
यहाँ से पूरा ऑफ रोड होगा गाइस। अभी मुझे भी नहीं पता कैसे अपन ऑफ रोड करेंगे। देखो गाइस, हम उसके नीचे खड़े थे अभी थोड़ी देर पहले, आपको वो दिखाया था वो सामने वाला। अब उसके सामने आए। चलो चलते हैं, अभी क्या है क्या मैं सब दिखाता हूँ आपको। भाई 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 भाई, ये रास्ता सीधा माउंटेन्स के ऊपर रहता है। कौवे भी हुए बैठे यार नीचे। अच्छा अच्छा, हटो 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 हटो, हट बे, हट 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 हट। लाइक कौवे देख रहे हो? ये देखो भाई, व्यू देखो यार, व्यू। हाईवे देख रहे हो? अभी हाईवे के चक्कर में मैं चला जाता हूँ उधर। मुझे भी नहीं पता, मैं भी फर्स्ट टाइम आ रहा हूँ। जितना जा सकूँगा उतना जाऊँगा। सीधे जाओ या यहाँ पे जाओ? मैं भी सीधे जाता हूँ। पूरे रास्ते में पत्थर पत्थर पत्थर। भाई भाई यार, लाइक कर दो यार। कहाँ पे आए हो? देखो अभी आगे और आएगा। देखो माउंटेन देख रहे हो? वो पूरा माउंटेन देख रहे हो? अभी आगे आगे और है। यहाँ से देखो उतार है। यहाँ पर जाते हैं राइट में। आगे लोग हैं, लोगों के सामने यार फर्स्ट व्लॉग, मतलब अभी तक इतना कॉन्फिडेंस नहीं आया कि लोगों के बीच में बात कर सकूं। लोगों के बीच मतलब पब्लिक में बात कर नहीं सकता मैं अभी। अकेले में कर सकता हूँ, जैसे कि अभी कर रहा हूँ। वो भी आवाज़ नहीं आ रही। क्या नसीब है मेरा। चलो गाइस, अभी जो है यहाँ पे शायद माउंटेन स्टार्ट हुआ जो। तो चलो गाइज, अभी थोड़ा सा आगे जाते हैं। आगे मतलब यहीं पे। अंकल देखो अकेले, शायद उनकी गाय वगैरह है। अभी आगे मैं हाईवे का व्यू दिखाता हूँ आपको। ये देखो गाइस, नीचे हाईवे आपको दिख रहा होगा। बहुत छोटा छोटा ट्रक भी बहुत छोटे छोटे दिख रहे हैं। देखो यहाँ से भी एक रास्ता है, पर वो शायद मैं भी कुछ गाँव व्यू में जाता होगा। गाइस गाइस गाइस, तो चलो यार चलते हैं। व्यू देखो, देखो गाइस यार, व्यू देखो यार। आप देख रहे हो? व्यू दिख रहा है? वो देखो 3 माउंटेन्स लाइन में, 1 2 3। और वो जो है 1 नंबर वाली, वो राइट साइड से 1 नंबर वाली जो है वो है पांडव केव्स। ये 2 का नहीं पता, बाकी इधर अलग से देखो माउंटेन्स, बहुत माउंटेन्स दिख रहे हैं। चाचा क्या यार, ऐसे लोग गंद फैलाते हैं यार पूरे इसमें। तो चलो भाई चलते, अभी निकलते, हमको देर होगी घर जाने के लिए। तो चलो गाइस, अगर आपको यहाँ तक वीडियो अच्छी लगी या फिर इस व्यू के लिए, तो एक लाइक कर दो यार। इस व्यू के लिए, और कुछ नहीं, बस इस व्यू के लिए, माउंटेन्स के लिए एक लाइक कर दो बस। आप यार लाइक करो यार, लाइक करो और सब्सक्राइब कर दो। इससे भी अच्छे व्यूज़ पे जाएंगे। ये तो कुछ नहीं है, कुछ नहीं, बता रहा हूँ कसम से। अगर आपने लाइक किए, मतलब लाइक किया वीडियो, तो इससे भी अच्छा व्यू ले जाएंगे, मैं ले जाऊंगा मैं।
अभी अभी बहुत जाना है, बहुत बहुत। गाड़ी बंद कर दी गाइस मैंने। गाइस मैंने गाड़ी बंद कर दी थी, इसकी वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया। चलो कोई नहीं, प्रॉब्लम नहीं, मतलब न्यूट्रल नहीं थी गाड़ी बंद की, तब गाड़ी फर्स्ट गियर में गई और रुक गई। कोई नहीं, चलो। यार गाइस कौवे देखो, बहुत सारे कौवे यहाँ पे, बहुत कौवे नहीं, बहुत अलग अलग है। और बारिश रही तो मतलब मैं ही फर्स्ट बार आया हूँ, मुझे नहीं पता। कौवे शायद यहाँ पे थोड़ी सी गंदगी इसके वजह से। चलो गाइस गाड़ी अभी न्यूट्रल पर कर दी मैंने, रेस बेस कुछ नहीं कर रहा हूँ। देखो गाइस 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 गाड़ी यार रोक रोक। चलो ये हाईवे आ गया। हार्डली 1 मिनट लगेगा आपको ऊपर जाने में बस। अगर आप आ रहे हो मुंबई साइड से नासिक तो यहाँ पे आइए, एक बार ज़रूर विज़िट करना है, यहाँ पे बहुत अच्छा है। तो चलो यार चलते हैं। मुझे बाइक में हवा भी चेक करना है, अगर आगे पंप होगा तो चेक कर लूँगा क्या है क्या। भाई देखो यार, चिल। चलो भाई को शायद अगर लिफ्ट चाहिए होगी तो मैं दे दूँगा, शायद। देखो चाहिए कुटा पूरा आगे। हाँ आप बैठो बैठो, छोड़ दे। चलो भाई को छोड़ देते आगे तो। हाँ भाई चलो चलता हूँ, भाई को छोड़ दे इधर। मैं व्लॉगिंग कर रहा हूँ, भाई को लग रहा है मैं भाई से बात कर रहा हूँ। भाई बोल रहा है भाई क्या क्या, अरे भाई व्लॉगिंग कर रहा हूँ। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी या नहीं भी आई होगी, फिर भी लाइक करो, सब्सक्राइब कर दो, और मुझे बताना मत भूलना कौन सी सिटी से हो आप। और सबसे मेन बात गाइस, यार प्लीज़ एक लाइक कर दो यार। 5 लाइक हो गए ना, सिर्फ 5 लाइक बोल रहा हूँ। आपका एक लाइक, आपको लाइक करने में कुछ समय नहीं लगेगा, लाइक और सब्सक्राइब, पर मुझे बहुत मेहनत लगती है गाइस व्लॉग बनाने के लिए। बस आप लाइक और सब्सक्राइब कर दिया करो यार, बस। और कुछ नहीं कहूँगा, इतना ही है। मिलते हैं आपको अगली व्लॉग में। अपनी गाड़ी देख लो यार एक बार, है ना। बस अभी इसको वॉशिंग करेंगे, इसके स्पीड मीटर का भी अगला व्लॉग आएगा। तो चलो चलता होगा गाइस।